दोस्तों नमस्कार। आप ये जो खूबसूरत वाटरफॉल देख पा रहे हैं, यह हमारे कोरिया ज़िला के सबसे खूबसूरत वाटरफॉल अमृतधारा का है। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आ रहा होगा। इस वीडियो से जुड़ी समस्त जानकारी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक करिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो से जुड़ी कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।